फ्रेंड्स, आज मैं आपको HVAC सिस्टम के बारे में बताऊंगा, जो आपको HVAC के बेसिक्स और ऑपरेशन और इंटरव्यू से रिलेटेड क्वेश्चंस में आपकी मदद करेंगे। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें, जिससे कि मैं और बहुत सारे वीडियोस आपके लिए बना सकूं। तो सबसे पहले मैं HVAC में आज आपको क्या क्या बताऊंगा और क्या मेरे कंटेंट्स हैं वो डिस्क्राइब करूंगा। सबसे पहले मैं HVAC में कुछ फुल फॉर्म्स बताऊंगा, जो HVAC सिस्टम को समझने में आप लोगों की हेल्प करेंगे। फिर चिलर सिस्टम और उसके टाइप्स के बारे में बताऊंगा। फिर उसके इंटरनल पार्ट्स के बारे में भी बताऊंगा। यूनिट एंड टेम्परेचर कन्वर्जन के बारे में भी बताऊंगा। ऑपरेशन मेंबर्स और एसेट्स ऑफ HVAC सिस्टम के बारे में बताऊंगा। चिलर सिस्टम के सेफ्टी सिस्टम के बारे में बताऊंगा। पैरामीटर्स ऑफ चिलर्स के बारे में भी बताऊंगा। वाटर पैरामीटर्स ऑफ वाटर कूल्ड चिलर के बारे में बताऊंगा। डक्टिंग सिस्टम चिलर सिस्टम में क्या होता है उसके बारे में बताऊंगा। पाइपलाइंस ऑफ चिलर्स में कौन कौन सी लाइन होती हैं उसके बारे में बताऊंगा। और लास्ट में डिज़ाइन कैलकुलेशंस ऑफ चिलर सिस्टम के बारे में बताऊंगा। अगर मेरे वीडियो को आप पूरी तरह से सुनेंगे और देखेंगे तो आप HVAC के सिस्टम के बारे में अच्छी तरह से नॉलेज ले पाएंगे और किसी को भी अच्छे से समझा पाएंगे। तो आइए दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पहला पॉइंट, जो कि HVAC में फुल फॉर्म ऑफ HVAC सिस्टम को बताएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं HVAC में फुल फॉर्म्स क्या क्या हो सकती हैं। तो मैं कुछ फुल फॉर्म्स के बारे में बताऊंगा। जैसे कि बहुत सारे लोगों को इंटरव्यू के दौरान पूछा जाता है कि HVAC की फुल फॉर्म बताइए, तो लड़के लोग बता नहीं पाते हैं कि HVAC की फुल फॉर्म क्या है। तो सबसे पहले मैं HVAC की फुल फॉर्म के बारे में बताऊंगा। HVAC के फुल फॉर्म में एक HVAC, ये 4 चीज़ें हैं। H हीटिंग के लिए स्टैंड है, V वेंटिलेटिंग के लिए स्टैंड है, A एयर के लिए स्टैंड है और C कंडेंसिंग के लिए स्टैंड है। तो अगर कुल मिला के हम पूरे शब्दों को जोड़ें तो HVAC की फुल फॉर्म हम बता सकते हैं हीटिंग, वेंटिलेशन एंड एयर कंडीशनिंग। अब आ जाते हैं AHU। AHU के बारे में भी बहुत सारे लोगों को पूछा जाता है, लेकिन AHU के बारे में वो लोग बता नहीं पाते हैं। तो AHU में AHU का अलग अलग मतलब है। A का मतलब एयर, H का मतलब हैंडलिंग, U का मतलब यूनिट। अगर हम तीनों को मिलाएं तो एयर हैंडलिंग यूनिट। अब उसके बाद हम FCU के बारे में जानते हैं। FCU FCTU से मिलकर के बना हुआ है। F का मतलब है फैन, C का मतलब कॉयल, U का मतलब यूनिट। तो तीनों मिला के बनता है फैन कॉयल यूनिट। अब चौथा और लास्ट CSU। CSU स्टैंड है सीलिंग सस्पेंडेड यूनिट। U का मतलब यूनिट, S का मतलब सस्पेंडेड, C का मतलब सीलिंग। तो सीलिंग सस्पेंडेड यूनिट। ये बेसिकली ये चारों चीज़ जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी था। तो हीटिंग, वेंटिलेशन एंड एयर कंडीशनिंग HVAC, AHU जो कि मोस्ट
इम्पॉर्टेंट पार्ट है किसी भी चिलर सिस्टम के लिए। उसके बाद एफसीयू फैन कॉइल यूनिट, ये भी एक बड़े एरिया को कवर करता है, एयर को पहुंचाने के लिए, हवा को पहुंचाने के लिए। सीएसयू जो आपको फूड कोर्ट एरिया में सीलिंग के अंदर लगा होता है। चलिए दोस्तों, हमारा पहला कंटेंट्स पूरा हुआ। अब हम बात करते हैं दूसरे कंटेंट्स की, जो कि था चिलर सिस्टम एंड इट्स टाइप। तो चलिए दोस्तों, चिलर सिस्टम एंड इट्स टाइप्स के बारे में जानते हैं। तो आप ये देख सकते हैं चिलर मशीन इस तरह की आपको इंडस्ट्री में मिलेगी, और ये बहुत बड़ा ये दोस्तों बहुत इसका साइज़ जो होता है वो बहुत बड़ा होता है। तो चलिए कोई नहीं, हम बात करते हैं चिलर सिस्टम मशीन के टाइप्स के बारे में। तो चिलर मशीन का जो टाइप्स है उसको हम दिखा सकते हैं इस तरह से। चिलर मशीन दो चीज़ों के बेसिस पे कैटेगराइज किया गया है। पहला नेचर ऑफ कूलिंग बेस पे और दूसरा है कंप्रेसर बेस्ड पे। तो नेचर ऑफ कूलिंग बेस्ड पे हम देख सकते हैं कि दो टाइप्स के हमारे चिलर मशीन होते हैं। एक होता है एयर कूल्ड चिलर मशीन और एक होता है वाटर कूल्ड चिलर मशीन। और कंप्रेशन बेस्ड पर हमारे जो है कई प्रकार के चिलर्स होते हैं, जैसे कि रेसिप्रोकेटिंग टाइप्स कंप्रेसर, स्क्रोल कंप्रेसर, स्क्रू टाइप्स और सेंट्रीफ्यूगल टाइप्स। मतलब ये जो टाइप्स बताए गए हैं ये डिपेंड करता है कि चिलर मशीन में आपकी कंप्रेसर किस तरह का है। सेंट्रीफ्यूगल टाइप का है, स्क्रू टाइप्स का है, स्क्रोलर कंप्रेसर है या रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर है। दोस्तों मुझे ये उम्मीद है कि आप मेरी बातों को समझ रहे होंगे और चिलर मशीन के बारे में समझ गए होंगे, इसके टाइप्स के बारे में समझ गए होंगे कि इसके जो टाइप्स है वो दो बेसिस पर डिस्क्राइब किया गया है, नेचर ऑफ कूलिंग बेस्ड और कंप्रेसर बेस्ड। चलिए दोस्तों, अब हम इसके इंटरनल पार्ट्स के बारे में बताते हैं आपको, और इससे जो रिलेटेड जुड़ी हुई चीज़ें आपको हम बताते हैं। तो अब हम आपको इसके इंटरनल पार्ट्स और साइकिल के बारे में बताएंगे। तो इंटरनल पार्ट्स में आप देख सकते हैं चिलर मशीन के इंटरनल पार्ट्स के बारे में। तो मैं यहाँ बताना चाहूँगा, इंटरनल पार्ट्स में हमारे पास कंप्रेसर होता है। अगर हम चिलर मशीन के अंदर देखें तो कंप्रेसर, कंडेंसर, एक्सपेंशन बॉल और इवेपोरेटर होता है। और अगर हम एक्सटर्नल पार्ट की बात करें तो चिलर सिस्टम को कंप्लीट करने में सहायक जो होते हैं वो कूलिंग टावर्स, पंप्स, ऑक्सिलरी पैनल्स, सीटी फैंस, वाल्व्स, पाइपलाइंस। तो ये सारी चीज़ें हम आपको हमारे वीडियोस में डिस्क्राइब करेंगे चिलर सिस्टम के एक्सटर्नल पार्ट्स के बारे में, लेकिन अभी हम आपको इंटरनल पार्ट्स के बारे में बताएंगे, ठीक है, उसके साइकिल के बारे में बताएंगे। तो चलिए हम आपको उसके साइकिल्स के बारे में बताते हैं। तो सबसे पहले जो चिलर मशीन्स में साइकिल्स होती हैं वो 3 तरह की साइकिल्स होती हैं, ठीक है। 3 तरह की साइकिल्स एक होता है, अगर हम एक की बात करें, पहले साइकिल की बात करें तो रेफ्रिजरेशन साइकिल, दूसरा वाटर साइकिल और तीसरा एयर साइकिल। तो अभी हम आपको रेफ्रिजरेशन साइकिल्स के बारे में बताएंगे और जो साइकिल्स है उसके बारे में बताएंगे। तो अभी जैसे कि हमने पहले बताया था आपको
कि इंटरनल पार्ट में चिलर के 4 कंपोनेंट्स होते हैं। कंडेंसर, कंप्रेसर, इवेपोरेशन वाल्व, इवेपोरेशंस और एक्सपेंशन वाल्व्स। ठीक है, तो अब हम आपको बताते हैं कि ये क्या क्या होते हैं और उसकी साइकिल्स कैसे चलती है। तो ये जो साइकिल्स होती है वो क्लोज पाथ साइकिल्स होती हैं। क्लोज पाथ साइकिल्स का मतलब ये है कि ये क्लोज पाथ साइकिल का मतलब ये होता है कि ये इसमें क्लोज हो जाता है, क्लोज साइकिल बनता है। मतलब ये ओपन कहीं नहीं रहता। ये जो चीज़ जहाँ से स्टार्ट होगी, अगर कोई साइकिल स्टार्ट हो रही है तो वो स्टार्ट ही रहेगी और उसका जो पाथ है वो क्लोज रहेगा। तो सबसे पहले हम कंप्रेसर के बारे में बताएंगे। कंप्रेसर, जैसे कि मैंने बताया था आपको कि इसके 4 पार्ट्स हैं। एक होता है कंप्रेसर, दूसरा कंडेंसर, तीसरा एक्सपेंशन वाल्व, चौथा इवेपोरेटर। कंडेंसर्स की जो लाइन होती है वो कूलिंग टावर से जुड़ी होती है और इवेपोरेटर की जो लाइन होती है वो AHU और FCU से जुड़ी होती है। तो अगर हम वाटर की बात करते हैं, वाटर टाइप चिलर की बात करते हैं, तो कूलिंग टावर से पानी आता है, वाटर आता है और कंडेंसर में जाता है। और साइकिल जो और इवेपोरेटर से चिल्ड वाटर लाइन जाती है और वापस उसी में आ जाती है। तो इसी तरह से दोस्त, मतलब ये जो लाइन है वो एक दूसरे के थ्रू कंप्लीट हो रही है और उसी में घूम रही है, इसलिए इसको क्लोज पाथ साइकिल या क्लोज साइकिल भी कहा गया है। तो आइए हम समझते हैं कैसे कैसे ये काम करती है और क्या क्या होता है इसके अंदर। तो अगर हम बात करते हैं वाटर की, तो वाटर सबसे पहले कंडेंसर में आता है, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था। और साइकिल जो स्टार्ट होती है वो कंप्रेसर से स्टार्ट होती है और इसमें 4 आपकी लाइनें होती हैं जिसको हम बताना चाहेंगे। पहली जो लाइन होती है इवेपोरेटर से कंप्रेसर तक की जो लाइन होती है उसको हम सक्शन लाइन से जानते हैं। इसको हम सक्शन लाइन बोलते हैं। और अगर मैं बात करूं कंप्रेसर से कंडेंसर तक की जो लाइन होती है उसको डिस्चार्ज लाइन बोलते हैं। डिस्चार्ज लाइन। अगर हम कंडेंसर से एक्सपेंशन वाल्व तक की लाइन को जाने तो इसको हम लिक्विड लाइन कहते हैं। और अगर हम एक्सपेंशन वाल्व से इवेपोरेटर की लाइन को जाने तो ये हमारी चौथी लाइन है, 2 फेज वेपर लिक्विड लाइन। तो ये था दोस्तों हमारी साइकिल्स। इसके बारे में और अधिक जानकारी के लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि ये एक छोटी मोटी चीज़ नहीं है और इसको मैं और अच्छे से आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। क्योंकि आज ये जो वीडियो थी ये बेसिक्स के बारे में था और मैं बेसिक चीज़ें आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। और अगर आप चाहते हैं कि मैं और ज़्यादा अच्छे से चीज़ें को बताऊं तो
मेरे नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर आप देखें। तो सबसे पहले मैंने जो बताया है इंटरनल पार्ट और एक्सटर्नल पार्ट। इंटरनल पार्ट के बारे में मैंने आपको बताया था और एक्सटर्नल पार्ट्स की कुछ पिक्चर्स हैं मेरे पास, वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो मैं आपको AHU के जो मैंने आपको बताया था, AHU एयर हैंडलिंग यूनिट इस तरह से होता है। ये लाइन है, ये 2 लाइनें हैं और ये डोर है। इसमें डोर स्विच लगे होते हैं। अगर आप इसको खोलोगे तो ये बंद हो जाएगा, अगर आप इसको बंद करोगे तो ये स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद हम आपको बताएंगे FCU के बारे में। FCU आप देख सकते हैं, फैन कॉइल यूनिट्स। फिर हम आपको दिखाएंगे इसके डक्टिंग सिस्टम के बारे में। ये डक्टिंग सिस्टम है, इसके बारे में हम बताएंगे आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। ये सारे डक्टिंग्स हैं जो AHU से जुड़े हुए। ये AHU है, आप देख सकते हैं। ये डक्टिंग सिस्टम AHU के साथ जुड़े हुए हैं। पंप्स के बारे में बताएंगे। ये पंप्स हैं जो वाटर को सर्कुलेशन में हेल्प करते हैं। उसके बाद हम लाइंस के बारे में बताएंगे। ये जो मेरे पास डायग्राम्स हैं, मैं आपको इसको फुल्ली तरीके से अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो अभी के लिए मुझे इजाज़त दें और मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में और भी बहुत सारी चीज़ें जो बाकी रह गई हैं वो मैं आपको बताऊंगा, जैसे कि यूनिट ऑफ चिलर एंड टेम्परेचर कन्वर्जन, ऑपरेशनल मेंबर्स और एसेट्स ऑफ HVAC सिस्टम्स, सेफ्टी और चिलर्स, पैरामीटर्स ऑफ चिलर्स, वाटर पैरामीटर्स ऑफ कूल्ड चिलर्स, डक्टिंग सिस्टम, पाइपलाइन सिस्टम, डिज़ाइन, कैलकुलेशन एंड चिलर सिस्टम। थैंक यू दोस्तों मेरे वीडियो को देखने के लिए, और प्लीज़ आपसे मैं यही कहूँगा कि आप मेरे वीडियोस को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। थैंक यू, धन्यवाद।